हेलो फ्रेंड, हाँ सब स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पावर एजुकेशन में। आई कि हमारा टॉपिक है दुनिया का सबसे खतरनाक कुत्ता सब कौन है। लो स्टार्ट करें हम अपन टॉपिक और बढ़िया लगा तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करो। अपना सबके लिस्ट के एक नंबर के कुत्ता है प्रेसी कार्नियो। सोचे चीज कितना साल जी है, 8 से लगा 12 साल तक जी है सब। एक दाम $2000 अमेरिकन किने से पहले सोच ले, बहुते खतरनाक हुई। एगो आदमी के एगो 4-5 आदमी खत्म कर सके वजह। एने हमर 2 नंबरी कुत्ता हवा रोटविलियर डॉग। नाम है रोटविलियर डॉग। एक दाम बेसी नहीं है, $2500 अमेरिकन मात्र है। लिए के लागी मोटरसाइकिल बेच ले होते। आई बुआ ने बुधिया है, 10 से 12 साल तक जी जाए है, टेंशन नहीं करो। अपना से 3 नंबरी कुतला हवा कुतला नहीं कुत्ता ब्रूसिलियो डॉग। एक गणेश कितने किलो के हुई 90 से 110 मतलब 50 किलो तो पाउंड में करने वाले 50 किलो तक हुई है। कौन कौन रंग में पवी है, क्रिकवा हुई है, पीरा हुई है, गोला हुई है। आई कुत्ता अहाँ के बड़का नहीं भेटल तो बच्चा के किने पड़ता। बच्चा का दाम नहीं सीते कर एगो बच्चा के $1000। एगो बच्चा के कुतुर के अपन गाँव बुआरी हो तेने कुतुर है मरी खाली कुत्ता फर्क है। ये कुत्ता वो वही है मरी कुत्ता का नाम है ब्रूसिलियो डॉग। दुनिया का सेकेंड खतरनाक डॉलर मतलब कुत्ता, डॉलर में सेकेंड खतरनाक कुत्ता ही सेकेंड थर्ड सॉरी तीसरा नंबर कुत्ता रहा, मिस्टेक हो गया लुत्ता। अपना चौथा नंबर कुत्ता हवा अलास्कान मलामुटी। एक दाम बेसी नहीं हवा, एक दाम हवा $2200 से लग $6500 तक। अगर अभी किन लेवे तो डिस्काउंटो भेटी है $100-200। ये 4 नंबर खतरनाक कुत्ता है। एक देखब तो बचे कर रहा बोले माप अपना मालिक के बहुत वफादार हो, बात ना मालूम है कुत्ता बहुत वफादार हो अपना मालिक के। ये बहुत खतरनाक है। पोषक लागे $2250 दे देवे किन ले। चिंता नहीं करूँ, नेपाल इंडिया सदर पर है, खाली पोषक लगे ट्रेनिंग व्रेनिंग दिया पर किन ले मजा से। एक हाड़ी होती है शूटिंग में बेच देवे ना। अपना के लास्ट 5 नंबरी डॉग 5 नंबरी कुत्ता कथी नाम जान छे उल्फ डॉग मतलब नहरिया कुत्ता नहीं कह सकते, नाम ही उल्फ डॉग है। आ बेसी किलो के नहीं हो एक के जो पुरुष कुत्ता हो ना मर्दाना 26 किलो का है, मुज्ञानी कुत्ता 20 किलो के मात्र हो। आई सब कलर में पवी है, ग्रे सिल्वर येलो ग्रे। एक बार में 4-5 बच्चा दे है। एक दाम तो बेसी न है, $1500 है। आई खाना बहुत बढ़िया खाई कि उल्फ डॉग कैसे बेचे कर रहा बहुत बड़का हो ताकत तो भ जाए चाहे ठड़ा होकर। यो कुत्ता मालिक बहुत वफादार हो किने चाहे छी तो इंडिया से लाइब सके छी। राखब मस्त से नामो ठीक ठाक एकर। अहाँ के वीडियो अच्छा लागल तो मैथिली में बनल पहिलका वीडियो है, लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देवे।